क्या आप जानते हैं कि किसी भी विमान को रोकना सबसे मुश्किल काम होता है और विमान लैंडिंग के दौरान रनवे पे उतरता है तो उसकी स्पीड 250 से 300 प्रति घंटे के आसपास होती है। ऐसे में उसे सिर्फ ब्रेक लगाकर रोकने से विमान के टायर में आग लग सकता है, जिसके कारण कोई बड़ा हादसा भी हो सकता है। किसी भी कमर्शियल विमान में आमतौर पर 3 ब्रेक होते हैं। पहला मैकेनिकल ब्रेक जो लैंडिंग के दौरान टायर को रोकते हैं। दूसरा ब्रेक विमान के पंखों में लगा होता है जिसे स्पॉइलर कहा जाता है। और तीसरा ब्रेक विमान के इंजन में होता है। और जब विमान जमीन पे आ जाता है तो पायलट इंजन के पंखों को उल्टा घुमाते हैं, जिसकी वजह से विमान का स्पीड बहुत कम हो जाता है।